हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये है चेन्नई का वेदर ऑन 25th मॉर्निंग। तो ये टाइम अभी हो रहा है अबाउट 11 o'clock। बहुत ही बैड वेदर है, साइक्लोनिक वेदर, बहुत ज़ोरों से बारिश हो रही है। एंड नॉट ओनली रेन, विंड एट द सेम टाइम। और गनीमत है कि यहाँ पे वो विंड ब्रेकर वो बाहर मेरा लगा हुआ है। आप देख रहे हैं कि कितनी ज़ोर से हवा से ये हिल रही है। तो आई हैवंट चेंज द साउंड और स्टॉप द साउंड, सो आई वांटेड यू पीपल टू हियर द साउंड ऑफ द रेन, द साउंड ऑफ द विंड। बहुत ही ख़राब वेदर है। साइक्लोन निवार हैड स्ट्राइक चेन्नई, मेनली ये चेन्नई में ही था। एंड इट वॉज़ रियली अ वेरी बैड वेदर। और बहुत ज़ोरों से बारिश हो रही है। और हमारे छोटे से जो बालकनी में जो प्लांट्स हैं उनकी हालत आप देख सकते हो, पूरा पानी से भीगे हुए हैं। एंड वी कैन नॉट टेक इट इनसाइड ऑल्सो। बहुत ही ख़राब हालत थी। और 25th को मम्मी का बर्थडे था, तो और मम्मी की तबीयत भी सही नहीं जा रही थी, तो इसीलिए इस वेदर को देखते हुए मैं लंच में बना रही थी खिचड़ी। तो खिचड़ी में मैंने 3 तरह का दाल ले लिया था और चावल। 3 तरह का दाल बोले तो मसूर दाल और अरहर की दाल और मूंग की दाल। और मैंने आलू छील के काट के डाल दिया था, और इसमें अदरक डाला था, लहसुन डाला था और मटर के दाने भी डाले थे। बहुत ही सिंपल खिचड़ी बनाई थी और गरम गरम बना रही थी, ताकि इस वेदर का थोड़ा सा आनंद हम अंदर घर पे ले सके। और अब मैं आ गई हूँ अपने रूम में। अपने रूम के विंडो से भी देखिए कितनी ज़ोरों से बारिश हो गई कि बाहर में पूरा एकदम वाइट वाइट दिख रहा है। बहुत ज़ोरों की बारिश, मतलब आप अगर खिड़की खुला रखते तो पूरी पानी जो है वो सारे पानी जो है वो अंदर आ जाता। इतनी ज़ोरों से बारिश और विंड साथ साथ में। और यहाँ पे करीब करीब बन चुकी मेरी खिचड़ी। तो मैं लगाने लगी तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है घी, और मैं डालूँगी यहाँ पे क्यूमिन सीड। जब ये चटकने लगे तो मैं डालूँगी रेड चिली और साथ में ड्राई रेड चिली। इसको मैं डाल दूँगी खिचड़ी में, और थोड़ी देर के बाद मैं खिचड़ी को ऑफ कर दूँगी ताकि ये गर्म ही रहे। और खिचड़ी गरम गरम खाने में मज़ा ही और है ऐसे वेदर में।
खिचड़ी के साथ खाने के लिए मैं बनाने लगी ऑमलेट। मैं यूज़ करूँगी 2 ब्राउन एग्स और यहाँ पे मैंने डाल दिया है ब्लैक पेपर पाउडर और नमक, और प्याज को छोटा छोटा काट लिया है, और ग्रीन चिलीज़ एंड रेड चिलीज़ है, और मैं वाइट ऑयल में बनाने वाली हूँ। एकदम सिंपल लंच ऑन अ रेनी आफ्टरनून। और पैन में मैंने दोनों अंडों को ही मिक्स करके डाल दिया है। मैं 2 अंडों से ही बनाऊंगी ऑमलेट। और इसको मैं काट लूँगी 3 पीसेस में। और अब मैं सर्व करने लगी हूँ लंच। यहाँ पे खिचड़ी गरम गरम। तो इसका मैं थोड़ा सा डाल दूँगी घी। ये ऑमलेट। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।